हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अरुण। आप देख रहे हैं टेक्निकल अरुण। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जियो वन का प्ले बटन कैसे बनाएं। वीडियो को करके स्टार्ट। सबसे पहले आपको डाटा कनेक्शन ऑन कर लेना है, फिर आपको चले जाना गूगल ब्राउज़र में और यहाँ पे सर्च करना है ई फोटो साइट। ठीक है दोस्तों, मैंने सर्च कर दिया है। फिर आपको पहले वाली वेबसाइट पे चले जाना है। फिर आपको मूल पेज पे चले जाना है। यहाँ पे व्यू ओरिजिनल पे क्लिक करके फिर आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। और कुछ सबसे नीचे आने के बाद इस पे क्लिक करना है टेक्नोलॉजी, उस पर क्लिक करना है दोस्तों। फिर आपको नीचे जाने देना है। टेक्नोलॉजी पे क्लिक करके फिर आपको नीचे जाने देना है। फिर आपको यहाँ से प्ले बटन दिख जाएगा। नीचे जाने देने के बाद फिर आपको यहाँ से उस पर क्लिक करना है। फिर आपको नीचे आने देना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे यूट्यूब का सिल्वर बटन है, गोल्ड बटन है, प्ले बटन। फेसबुक का है, मैं सिल्वर कर देता हूँ, यूट्यूब का सिल्वर प्ले बटन। फिर आपको नीचे जाने देना है। सही। फिर आपको इस पे चैनल का नाम लिख देना है। मैं यहाँ पे टेक्निकल लिख देता हूँ। आपको गो पे क्लिक कर देना है। फिर आपको कुछ यहाँ से प्रोसेसिंग चलेगी और आ जाएगा। फिर आपको यहाँ से सेव के बटन क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ से मैं दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, कितना अच्छा बना है। यहाँ पे टेक्निकल अरुण लिखा हुआ है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना और सब्सक्राइब तो करके ही रखना, क्योंकि मेरा हर बार जियो वन का वीडियो आता ही रहता है दोस्तों। तो तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, बाय बाय।